देखता हूँ कौन कहाँ है? अबे साला दिवाली कल ही है क्या? पापा से जाके पटाखे मांगता हूँ। पापा, दिवाली आ रही है, पटाखे दिला दो। बेटा, पटाखे फोड़ने से प्रदूषण फैलता है, पटाखे नहीं फोड़ने चाहिए। अरे घंटा, पटाखे फोड़ने से प्रदूषण फैलता है, नहीं देना तो जमाने भर की बात करनी है। गांव भर में डिंडोरा पीट दो, पटाखे फोड़ने से प्रदूषण फैलता है। खत्म। तुम्हारी बहन का।